दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आशा करता हूँ बहुत ही अच्छे होंगे। इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं टॉप जीके जीएस क्वेश्चन। ये ऐसे क्वेश्चन हैं जो बार बार एग्जाम में पूछते हैं। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो के अंत में फीडबैक जरूर दीजिएगा। देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा है, किसी पदार्थ की परमाणु संख्या क्या दर्शाती है। किसी पदार्थ की परमाणु संख्या क्या दर्शाती है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा ऑप्शन बी, प्रोटॉन की संख्या को दर्शाती है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपसे पूछा है, किस वैज्ञानिक ने एक्सरे की खोज की थी। किस वैज्ञानिक ने एक्सरे की खोज की थी। मैडम क्यूरी ने, हेनरी बेकरल ने, माइकल फैराडे ने या विलियम रॉन्टिंगन ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है, विलियम रॉन्टिंगन ने। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है, डीएनए में किस नाइट्रोजन बेस की जोड़ी पाई जाती है। डीएनए में किस नाइट्रोजन बेस की जोड़ी पाई जाती है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी, एडेनिन थाइमिन की जोड़ी पाई जाती है डीएनए में। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपसे पूछा है, धातु और अधातु दोनों के गुण किस में पाए जाते हैं। धातु और अधातु दोनों के गुण किस में पाए जाते हैं। कार्बन में, जर्मेनियम में, क्लोरीन में या सल्फर में। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जर्मेनियम में। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है, शरीर में संक्रमण से बचाने के लिए कौन सी कोशिकाएं जिम्मेदार होती हैं। शरीर को संक्रमण से बचाने के लिए कौन सी कोशिकाएं जिम्मेदार होती हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, संयुक्त रक्त कोशिकाएं जिम्मेदार होती हैं। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपसे पूछा है, विद्युत चुंबकीय तरंगों की खोज किसने की थी। विद्युत चुंबकीय तरंगों की खोज किसने की थी। न्यूटन ने, जेम्स क्लर्क मैक्सवेल ने, हर्ट्ज ने या माइकल फैराडे ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जेम्स क्लर्क मैक्सवेल ने। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपसे पूछा, किस गैस को अम्लीय गैस कहा जाता है। किस गैस को अम्लीय गैस कहा जाता है। तो कार्बन डाइऑक्साइड को अम्लीय गैस कहा जाता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है, प्रकाश में किस प्रकार की तरंगें होती हैं। प्रकाश में किस प्रकार की तरंगें होती हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अनुपस्थ तरंगें होती हैं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अनुपस्थ तरंगें होती हैं। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपसे पूछा है, भारी जल का रासायनिक सूत्र क्या है। भारी जल जो कि नाभिकीय रिएक्टर में मंदक का कार्य करता है, आपसे पूछा है इसका रासायनिक सूत्र क्या होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, D2O। D2O भारी जल का रासायनिक सूत्र है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है, द्रवों में प्रवाह की गति में कौन सा नियम नियंत्रित करता है। द्रवों में प्रवाह की गति को कौन सा नियम नियंत्रित करता है। आर्किमिडीज का सिद्धांत, बर्नौली का सिद्धांत, न्यूटन का गति नियम या प्लैंक का नियम। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बर्नौली का सिद्धांत। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद समानता के अधिकार से संबंधित है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद समानता के अधिकार से संबंधित है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो जाएगा ऑप्शन ए, अनुच्छेद 14 जो है वह समानता के अधिकार से संबंधित है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपसे पूछा है, भाखड़ा नागल बांध किस नदी पर बना है। भाखड़ा नागल बांध जो है वह किस नदी पर बना है। तो भाखड़ा नागल बांध की बात करें तो भारत का जो है यह सबसे ऊंचा बांध है, जिसकी ऊंचाई लगभग 225 मीटर। यह पंजाब और हिमाचल प्रदेश की सीमा पर स्थित है और यह जो बना है वह सतलुज नदी पर बना हुआ है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा, पहला जनगणना भारत में कब हुआ था। पहला जनगणना भारत में कब हुआ था। पहली जनगणना जो हुई थी 1872 में हुई थी। किसके शासनकाल में हुई थी। तो लॉर्ड मेयो के शासनकाल में हुई थी। लॉर्ड मेयो के शासनकाल में पहली जनगणना हुई थी। अगर आपसे पूछ ले पहली संपूर्ण और नियमित जनगणना कब हुई थी, तो पहली संपूर्ण और नियमित जनगणना जब से स्टार्ट हुई तो यह हुआ 1881 से। 1881 से स्टार्ट हुआ। किसके शासनकाल में, ये भी आपसे पूछता है। तो लॉर्ड रिपन के शासनकाल में नियमित जनगणना की शुरुआत हुई। यह भी ध्यान रखिएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है, सती प्रथा को किसके शासनकाल में समाप्त किया गया। सती प्रथा को किसके शासनकाल में समाप्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, लॉर्ड विलियम बेंटिक के शासनकाल में समाप्त किया गया। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है, परमाणु बम का आविष्कार किसने किया था। परमाणु बम का आविष्कार किसने किया था। आइंस्टीन ने, रॉबर्ट ओपेनहाइमर ने, मैडम क्यूरी ने या न्यूटन ने। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपसे पूछा, भारत में कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं मार्च 2025 तक। आपसे पूछा है भारत में कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं मार्च 2025 तक। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं वर्तमान समय में और 28 राज्य हैं।
मार्च 2025 तक का। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है पृथ्वी की सबसे बाहरी परत को क्या कहते हैं? पृथ्वी की सबसे बाहरी परत को क्या कहते हैं? मेंटल कहते हैं, क्रस्ट कहते हैं, कोर कहते हैं, मोल्टन कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, क्रस्ट कहते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है चंद्रमा पर पहुंचने वाला पहला मानव कौन था? चंद्रमा पर पहुंचने वाला पहला मानव कौन था? तो चंद्रमा पर पहुंचने वाले पहला मानव जो थे वो नील आर्मस्ट्रांग थे। नील आर्मस्ट्रांग चंद्रमा पर पहुंचने वाले पहले व्यक्ति थे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है संविधान का संरक्षक किसे कहा जाता है? संविधान का संरक्षक किसे कहा जाता है? तो संविधान का संरक्षक जो कहा जाता है वो सर्वोच्च न्यायालय को कहते हैं। सर्वोच्च न्यायालय को संविधान का संरक्षक कहते हैं। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपसे पूछा है सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? तो सबसे छोटा महाद्वीप जो है वह ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप सबसे छोटा है। जबकि आपसे पूछ ले सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा? तो सबसे बड़ा महाद्वीप जो है वह एशिया महाद्वीप है। यह अभी ध्यान रखिएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कौन सा ग्रह लाल ग्रह कहलाता है? कौन सा ग्रह लाल ग्रह कहलाता है? तो मंगल ग्रह को लाल ग्रह के रूप में हम लोग जानते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, मंगल ग्रह को लाल ग्रह के रूप में जानते हैं। मंगल ग्रह के 2 उपग्रह हैं, फोबोस और डाइमोस, ये भी ध्यान रखिएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन से पूछा है आरटीआई का पूर्ण रूप क्या है? आरटीआई का पूर्ण रूप क्या है? राइट टू आइडेंटिटी, राइट टू इन्फॉर्मेशन, राइट टू इनकम या राइट टू इंटेग्रिटी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, राइट टू इन्फॉर्मेशन आरटीआई का पूर्ण रूप है। इसकी शुरुआत कब से हुई भारत में? तो 2005 से हुई। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है किस विटामिन को सनसाइन विटामिन कहा जाता है? किस विटामिन को सनसाइन विटामिन कहा जाता है? तो विटामिन डी को सनसाइन विटामिन कहा जाता है। विटामिन डी को सनसाइन विटामिन का इसकी कमी से जो रोग होता है वह रिकेटस होता है, एस्ट्रोफोबिया होता है, एस्ट्रोमलेशिया होता है, और यह वसा में घुलनशील विटामिन है। यह भी ध्यान रखिएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा निम्नलिखित में से कौन सी नदी भारत में सबसे पहले सूर्योदय का स्वागत करती है? निम्नलिखित में से कौन सी नदी भारत में सबसे पहले सूर्योदय का स्वागत करती है? सूर्योदय का स्वागत करती है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है ब्रह्मपुत्र नदी। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपसे पूछा है संविधान के किस संशोधन द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा मिला? संविधान के किस संशोधन द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा मिला? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, 73वां संविधान संशोधन जो कि हुआ था 1992 में, जिसके तहत पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा मिला संविधान में। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है न्यायिक समीक्षा जुडिशियल रिव्यू की शक्ति भारतीय संविधान को किस देश से प्राप्त हुई है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी, अमेरिका से प्राप्त हुई है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है प्रोटॉन की खोज किसने की थी? प्रोटॉन की खोज किसने की थी? तो प्रोटॉन की खोज जो की थी रदरफोर्ड ने की थी। आप लोग एक शॉर्ट ट्रिक याद रखिएगा, ईट पर नाच। इससे क्या हो जाएगा इलेक्ट्रॉन की खोज जो की थी वो जे थॉमसन ने की थी। प्रोटॉन पर से प्रोटॉन और जिसकी खोज की थी रदरफोर्ड, और आपसे पूछे न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? तो चैडविक ने की थी। तो याद रखिएगा ईट पर नाच। इससे आप इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन तीनों का फाइंड आउट कर लेंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है भारत में सबसे पहले किस राज्य में भू राजस्व सुधार लागू किए गए थे? भारत में सबसे पहले किस राज्य में भू राजस्व सुधार लागू किए गए थे? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल में सबसे पहले भू राजस्व सुधार लागू किए गए थे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है भारत में प्रथम परमाणु परीक्षण किस वर्ष किया गया था? तो भारत में प्रथम परमाणु परीक्षण जो किया गया था 1974 में किया गया था। कहाँ किया गया था? तो पोखरण राजस्थान में किया गया था। इसका कोड क्या था? तो स्माइलिंग बुद्धा के कोड से किया गया था। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन से पूछा है भारत का पहला प्रौद्योगिकी पार्क कहाँ स्थापित है? भारत का पहला प्रौद्योगिकी पार्क कहाँ स्थापित है? तो भारत का पहला प्रौद्योगिकी पार्क जो स्थापित है वह त्रिवेंद्र या तिरुवनंतपुरम में स्थापित है। तो ये रहे टॉप 30 जीके जीएस के क्वेश्चन जो मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है। अब आज के वीडियो से क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में बताना है। आज के वीडियो से क्वेश्चन है किस विटामिन को सनसाइन विटामिन कहा जाता है? किस विटामिन को सनसाइन विटामिन कहा जाता है? इसका जो भी राइट आंसर होगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। साथ में वीडियो कैसा लगा इसके बारे में भी जरूर बताइएगा। हाँ, कोई सुझाव हो तो वह भी कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। और हाँ देखिए, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। चलिए मिलता है एक नए वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग रेलवे एग्जाम टारगेट। फॉर मोर अपडेट प्लीज सब्सक्राइब रेलवे एग्जाम टारगेट चैनल को।